गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, दिस इज़ डॉक्टर अभिषेक आचार्य। हम अभी फिजियोलॉजी ऑफ कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम के बारे में बात कर रहे हैं। आज हमारा लेक्चर रिकॉर्ड जो होने वाला है दैट इज़ ऑडियो लेक्चर पार्ट 4। लास्ट लेक्चर के अंदर हमने कार्डियक साइकिल के बारे में बात करी थी और आज हम बात करने वाले हैं रेगुलेशन ऑफ हार्ट रेट, इफ़ेक्ट ऑफ हार्मोन्स ऑन द हार्ट रेट एंड हार्ट साउंड्स के बारे में। ओके, तो स्पेसिफिकली हार्ट साउंड एंड द कार्डियक साइकिल, ये दो इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है पर्टिकुलर दिस सिलेबस पॉइंट ऑफ व्यू। तो एग्ज़ाम के अंदर ये दोनों बहुत ही बार रिपीट होते हैं, तो आप हमेशा ये दोनों एकदम बाहेड करना है आपको। इसलिए मैंने बोला था कि कार्डियक साइकिल को आपको बार बार सुनना पड़ेगा, तो ही आप अपने मन के अंदर एक विजुअलाइजेशन जो है वो कर सकोगे और तभी आपको ये आसानी होगी कि कैसे कार्डियक साइकिल जो है वो कंप्लीट होता है। ओके, आज हम जो बात करने वाले हैं दैट इज़ हार्ट रेट के बारे में। ओके, जो हमने ऑलरेडी बात करी थी कि हार्ट रेट यानी कि 60 to 80 पर मिनट ऑन एन एवरेज अकॉर्डिंग टू प्रकृति, अगर हम आयुर्वेद के पॉइंट ऑफ व्यू से देखना चाहें, मगर 72 पर मिनट इज़ द फिक्स्ड वन जो आपको अगेन याद रखना है स्पेसिफिकली। रेगुलेशन में सबसे पहले तो ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम यानी कि सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम एंड पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम, ये डायरेक्टली इसके ऊपर जो है इम्पैक्ट डालता है। तो एएनएस के अंदर जो सिग्नल्स होते हैं उसमें 3 टाइप के सिग्नल्स जो है वो ज़्यादातर इम्पैक्ट करते हैं हार्ट रेट के ऊपर। तो फर्स्ट थिंग, सिग्नल्स फ्रॉम द प्रोप्रियोसेप्टर्स। ओके, प्रोप्रियोसेप्टर्स यानी कि मसल्स के थ्रू वहाँ पे सिग्नल जाएगा, यानी कि मसल्स के अंदर कोई मूवमेंट होगी, आप एक्सरसाइज कर रहे हो तो उसकी वजह से जो सिग्नल सीधा जाएगा दैट इज़ प्रोप्रियोसेप्टर्स सिग्नल्स, पोजीशन ऑफ द लिम्स एंड द मसल्स, उसके थ्रू सीधा हार्ट के ऊपर इम्पैक्ट होगी। Then second signals is signals from the chemoreceptors. Okay, chemical change in the blood, acidosis and alkalosis depress cardiac activity. Okay, and especially again in the stressful conditions, the chemoreceptors वो भी also trigger हो जाते हैं, तो उसकी वजह से भी सीधा हार्ट के ऊपर इम्पैक्ट आएगा। ओके, जैसे एड्रीनालिन के या नॉर एड्रीनालिन, ये सारी चीज़ें जो है वो रिलीज़ होगी तो तुरंत ही वहाँ पे सीधा केमिको रिसेप्टर जो है वो ट्रिगर होकर सीधा सिग्नल्स हार्ट को भेजेंगे और हार्ट रेट जो है वो बढ़ सकती है। सिग्नल्स फ्रॉम द बैरो रिसेप्टर्स दैट मॉनिटर बीपी इन मेजर आर्टरीज एंड वेन्स। ओके, तो बैरो रिसेप्टर्स जो होते हैं वो वेसल्स के अंदर होते हैं, यानी कि वेन्स और आर्टरीज के अंदर होते हैं। कीमो रिसेप्टर्स जो होते हैं वो ऑल ओवर द बॉडी होते हैं। एंड दी प्रोप्रियोसेप्टर्स, प्रोप्रियोसेप्शन यानी कि मसल्स, आपको प्रोप्रियो कहीं पे भी अगर आए तो आपको मसल्स को ध्यान में रखना है। तो ये 3 जो रिसेप्टर्स हैं वो सिग्नल को डाइवर्ट करके सीधा हार्ट के ऊपर भेजते हैं। तो प्रोप्रियोसेप्टर्स, कीमो रिसेप्टर्स एंड द बैरो रिसेप्टर्स, ये 3 आपको याद रखने हैं हमेशा जब आप हार्ट रेट के बारे में अगर एक्सप्लेन कर रहे हो। तो कार्डियोवैस्कुलर सेंटर इन अ मेडुला ऑब्लोंगेटा रिसीव्स द अबोव सेड सिग्नल्स। तो ये 3 सिग्नल्स जो हमने ऑलरेडी बात करी वो मेडुला ऑब्लोंगेटा के अंदर सीधा जाएगा एंड वहाँ से सीधा डायरेक्ट होके, यानी कि वहाँ पे जो कार्डियोवैस्कुलर सेंटर है उस वहाँ से सीधा डायरेक्ट होके कार्डियक यानी कि हार्ट के ऊपर इम्पैक्ट होगा। देन सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम, वो भी ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम की ही एक पार्ट है। तो सिंपैथेटिक एंड पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम की भी डायरेक्ट इम्पैक्ट जो है वो हार्ट के ऊपर होता है, यानी कि सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम की वजह से वहाँ पे हार्ट रेट इंक्रीज़ होगा एंड पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम के थ्रू वहाँ पे हार्ट रेट जो है वो डिक्रीज़ होने वाला है। ओके, तो ये आपको याद रखना है। देन सेकेंड पॉइंट, फर्स्ट इज़ एएनएस, वो कंप्लीट हुआ। The second is effect of hormones on the heart rate. Okay, तो hormones के इफ़ेक्ट कैसे रहेंगे? तो ऑलरेडी मैंने जैसे बोला एड्रीनालिन, नॉर एड्रीनालिन, एपिनेफ्रिन, नॉर एपिनेफ्रिन फ्रॉम एड्रिनल मेडुला increases the heart rate secretion of these hormones is more during the exercise, stress, excitement, etc. Okay, तो ये जो हार्मोन है वो इंक्रीज़ करेंगे हार्ट रेट को,
मगर वो सीक्रेट कैसे होते हैं? तो पॉजिटिव फैक्टर्स है एक्सरसाइज, स्ट्रेस एंड एक्साइटमेंट. ओके. Second is a thyroid hormone increases the heart rate again. So therefore, in hyperthyroidism, tachycardia during sleep is important diagnostic factor or the sign. Okay. तो hyperthyroidism अगर होता है तो उसमें रिलीजिंग ऑफ थायराइड हार्मोन्स T3T4 जो वो ज़्यादा होते हैं और इट लीड्स टू दी इंक्रीजिंग हार्ट रेट. मगर स्पेसिफिकली उनका एक परफेक्ट सिम्टम रहेगा, साइन रहेगा, दैट इज़ ड्यूरिंग दी नाइट स्लीप टाइम के अंदर वहाँ पे हार्ट रेट जो है वो ज़्यादा होगा, यानी कि टैकीकार्डिया हो सकता है. ओके. तो ये दो हार्मोन्स जो है वो सीधा हार्ट रेट के ऊपर इम्पेक्ट करते हैं. थर्ड वन यानी कि अदर्स फैक्टर्स अफेक्टिंग हार्ट रेट, दैट इज़ एज, सेक्स, फिजिकल फिटनेस, बॉडी टेम्परेचर कैन इन्फ्लुएंस ऑन द हार्ट रेट. फॉर एग्जाम्पल, अगर न्यू बॉर्न बेबी है तो वहाँ पे आपको हार्ट रेट जो है वो 120 पर मिनट मिल सकती है. और इन दी फीमेल्स एंड द मेल्स, तो हार्ट रेट फीमेल के अंदर जनरली ज़्यादा होती है देन द मेल्स बिकॉज ऑफ द हार्मोन्स. एंड फिजिकली फिट पर्सन में शो ब्रेडिकार्डिया, यानी कि हार्ट रेट जो है वो कम हो सकती है. योगी पुरुष देखो, सन्यासी देखो, जो बहुत ही ज़्यादा माइंड के ऊपर काम करते हैं, वो लोगों का जनरली ब्रेडिकार्डिया आपको मिल सकता है. वो जनरली 50-60 के नीचे भी हार्ट रेट आपको मिल सकता है. इंक्रीज्ड बॉडी टेम्परेचर, फीवर, एक्सरसाइज वो हार्ट रेट को बढ़ाएंगे. तो वैसे फिजियोलॉजिकल कंडीशंस के अंदर हार्ट रेट आपको ज़्यादा ही मिलती है. तो यहाँ पे हार्ट रेट का जो पर्टिकुलर पॉइंट है वो रेगुलेशन ऑफ हार्ट रेट वो आपको देखना है. वहाँ पे हमने 3 पॉइंट जो है एक्सप्लेन किए, दैट इज़ ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम, उसके ऊपर क्या इफेक्ट होती है. सेकेंड, हार्मोन्स का इफेक्ट ऑन द हार्ट रेट. एंड दिस थर्ड वन, डिफरेंट टाइप ऑफ फिजियोलॉजिकल एज एंड एक्शन जो हार्ट रेट को चेंज करता है. ओके. तो इतनी डेफिनेटली मुझे लगता है कि आपको आसानी से ये समझ में आ गया होगा. हार्ट साउंड्स जो हमारा नया पॉइंट है, हार्ट साउंड्स कैन बी हर्ड ड्यूरिंग द ऑस्कल्टेशन विद द स्टेथोस्कोप. तो ये दो नए वर्ड्स आपको ध्यान में रखने, दैट इज़ ऑस्कल्टेशन. जो आप हार्ट साउंड को सुनते हो दैट कॉल्ड एज ऑस्कल्टेशन, एंड जिसके थ्रू यानी जो इंस्ट्रूमेंट यूज़ होता है दैट कॉल्ड एज स्टेथोस्कोप. ओके. ये दोनों के स्पेलिंग्स आपको याद रहने चाहिए. ऑस्कल्टेशन AUSCULTATION. ओके. एंड स्टेथोस्कोप दैट इज STETHOSCOPE. तो यहाँ पे फर्स्ट हार्ट साउंड एंड द सेकेंड हार्ट साउंड ये जो है वो आपको ध्यान में रखना है. दो तरह से हार्ट साउंड जो होता है वो सुनना है. दोनों के अंदर फ़र्क क्या होगा वो आपको देखना है. देयर इज़ 4 डिफरेंशिएशन आर देयर इन बिटवीन द फर्स्ट एंड द सेकेंड हार्ट साउंड. फर्स्ट हार्ट साउंड इज़ ए सॉफ्ट प्रोलॉन्ग्ड, थोड़ा वो लंबा होगा, लो पिच, एंड वी कैन से इट कॉल्ड एज ए लब, LUBB. ओके. लब, सॉफ्ट, प्रोलॉन्ग्ड एंड लो पिच, यानी कि बहुत ही सॉफ्ट होता है, लंबा होगा थोड़ा, और उसकी सुनने की जो क्षमता होगी यानी कि आप जो सुनते होंगे वो बहुत ही लो होगा बिकॉज इट्स अ लो पिच. सेकेंड हार्ट साउंड इज ए शार्प, स्ट्रॉन्ग, शॉर्ट एंड हाई पिच. ओके. हाई पिच होगा तो उसका आवाज़ आपको इजीली सुनाई देगा. दैट इज डब. द फर्स्ट वन इज अ लब, सेकेंड इज अ डब. occurs second point occurs due to the sudden closure of AV valves. ओके. आर्ट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व जैसे ही बंद होते हैं तो फर्स्ट साउंड जो है आपको सुनाई देगा, एंड सेकंड साउंड जो है वो आपको सुनाई देगा बिकॉज ऑफ सडन क्लोजर ऑफ द सेमी ल्यूनर वाल्व. ओके. लब डब, लब डब. लब यानी कि AV वाल्व बंद हुआ है, एंड डब यानी कि सेमी ल्यूनर वाल्व जो है वो बंद हुआ है. ये AV वाल्व्स बंद होने के बाद में आपको कहाँ पे ये फर्स्ट हार्ट साउंड सुनाई देगा, तो बेस्ट हर्ड एट एपेक्स ऑफ द बीट. ओके. एपेक्स एरिया है जो हमारे हार्ट का, ओके, लेफ्ट हैंड साइड के ऊपर, लेफ्ट एंड द इन्फीरियर साइड, वहाँ पे आपको फर्स्ट हार्ट साउंड जो है वो सुनाई देगा. सेकेंड हार्ट साउंड जो है वो एट द फोर्थ राइट कॉस्टल कार्टिलेज for aortic and second left intercostal space for
पल्मोनरी आर्टरी। ओके, तो ये दो जगह पे आपको वहाँ पे सुनाई देगा। फर्स्ट इज़ अ फोर्थ राइट कोस्टल कार्टिलेज, राइट साइड पे फोर्थ कोस्टल कार्टिलेज के अंदर, एंड सेकेंड इज़ अ सेकेंड लेफ्ट इंटरकोस्टल स्पेस, दैट इज़ द पल्मोनरी आर्टरी। वहाँ पे आयोटिक आर्टरी एंड द पल्मोनरी आर्टरी दो जगह पे आपको ये सुनाई देगा। आयोटिक आर्टरी, अगेन आई एम रिपीटिंग, फोर्थ राइट कोस्टल कार्टिलेज, एंड जो पल्मोनरी आर्टरी है वो वहाँ पे आपको सेकेंड लेफ्ट इंटरकोस्टल स्पेस के अंदर जो है वो सुनाई देगा। ओके, तो ये ध्यान में रखें। फोर्थ पॉइंट इन द फर्स्ट हार्ट साउंड दैट इज इंडिकेट्स फोर्स ऑफ वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन एंड कंडीशन ऑफ द मायोकार्डियम। ओके, मायोकार्डियम की कंडीशन कैसी है एंड वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन कैसा हो रहा है वो आपको वहाँ पे इजीली पता चलेगा। सेकेंड हार्ट साउंड जो है वो इंडिकेट्स कॉम्पिटेंस ऑफ दिस सेमिन्यूलर वाल्व, यानी कि कितनी सही तरीके से सेमिन्यूलर वाल्व जो है बंद होते हैं, एंड आफ्टर दी कॉन्ट्रैक्शन कंप्लीशन सेमिन्यूलर वाल्व कब तक बंद रहते हैं, तो ये कॉम्पिटेंस, उनकी क्षमता कैसी है वो देखने के लिए सेकेंड हार्ट साउंड जो है वो सुना जाता है। ओके, थर्ड हार्ट साउंड हमें देखना है, तो ये फर्स्ट एंड द सेकेंड हार्ट साउंड के बीच का जो डिफ्रेंशिएटर है वो हमें ध्यान में रखना है। थर्ड हार्ट साउंड इज़ प्रेजेंट इन द 60% ऑफ द केसेस। ओके, सबके अंदर प्रेजेंट हो ऐसा ज़रूरी नहीं है। दिस साउंड इज सॉफ्ट लो पिच्ड, इट अकर्स ड्यू टू द वाइब्रेशन ऑफ एवी वाल्व्स, vibration in ventricular muscles and vibration of seminular valves while closing. Third sound is best heard at the apex beat. Okay, तो ये सारे के सारे वाल्व्स जो है वो बंद होने के लिए शुरू होते हैं, तो उस वक्त जो वाइब्रेशन शुरू होता है वहाँ पे उस मसल्स के अंदर, रिलेटेड वाल्व्स के मसल्स के अंदर, तो वहाँ पे थर्ड साउंड जो है वो आपको सुनाई देगा। ओके, अगेन आई एम रिपीटिंग, this occurs due to the vibration of the AV valves, seminal valves, and it best heard at apex bit. Okay, fourth heart sound जो है वो heart sound is very rarely heard. It not necessary वो always आपको सुनाई देगा, मगर fourth heart sound भी सुनाई देता है। Okay, मगर it's not very much important, so we can skip it. मगर आपको ध्यान में रखना है चार important sounds जो है हमें सुनाई देते हैं। फर्स्ट एंड सेकंड इज इम्पॉर्टेंट वन, थर्ड साउंड जो है 60% के अंदर सुनाई देगा, एंड फोर्थ वन रेयरली सुनाई देगा। ओके, तो एबनॉर्मल हार्ट साउंड जो होता है उसे कहा जाता है मर्मर, MUR। ओके, तो मर्मर जो है वो वन टाइप ऑफ हार्ट साउंड जब हमारा हार्ट प्रॉपरली काम नहीं करता, स्पेशली द वाल्व्स जो होते हैं उसके अंदर अगर कोई दिक्कत होती है तो वी कैन हर्ट द मर्मर साउंड्स। ओके, अगेन आई एम थोड़ा सा डिस्ट्रीब्यूटिंग दी मर्मर, यानी कि टाइप्स ऑफ दी मर्मर साउंड्स। फर्स्ट वन इज़ अ प्री सिस्टोलिक, ओके, सेकेंड इज़ अ सिस्टोलिक, एंड थर्ड वन इज़ अ डायस्टोलिक। तो प्री सिस्टोलिक हर्ड ड्यूरिंग आर्टिकुलर कॉन्ट्रैक्शन, जैसे ही आर्ट्रियम कॉन्ट्रैक्ट होना शुरू करते हैं तो वहाँ पे फर्स्ट यानी कि प्री सिस्टोलिक जो मर्मर होगा वो आपको सुनाई देगा। सेकेंड यानी कि सिस्टोलिक मर्मर अकर्स ड्यूरिंग वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन। ओके, दोनों तरह से कॉन्ट्रैक्शन होता है, प्री सिस्टोलिक के अंदर आर्टिकुलर कॉन्ट्रैक्शन एंड सिस्टोलिक के अंदर वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन। डायस्टोलिक मर्मर, थर्ड वन, दिस मर्मर अकर्स इन द आयोटिक रीगर्गिटेशन और द रीगर्जिटेशन। ओके, रीगर्गिटेशन और रीगर्जिटेशन बोथ आर द सेम। आयोटिक रीगर्गिटेशन यानी कि आयोटा में से वापस ब्लड आएगा वेंट्रिकल्स के अंदर, वैसे वेंट्रिकल्स में से आयोटा में ब्लड जाना चाहिए, मगर वहाँ पे बिकॉज ऑफ सेमिनुलर वाल्व की कॉम्पिटेंस सही नहीं होती, तो वो वापस थोड़ा सा ब्लड जो है वो वेंट्रिकल्स के अंदर आ जाएगा, तो वहाँ पे मर्मर साउंड आपको सुनाई देगा, दैट कॉल्ड एज डायस्टोलिक मर्मर साउंड। ओके, तो इस लेक्चर के अंदर हम इतना ही रखेंगे। आई थिंक आपको समझ में आया हो। प्लीज़ इसको रिपीट करें इस लेक्चर को सुनने के लिए, क्योंकि पूरा कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है, क्योंकि एक छोटे से टाइम के अंदर बहुत ज़्यादा इवेंट्स जो है वो अकर होती है, तो ये हमें समझने के लिए वी हैव टू डू अभ्यास। ओके, और दिस स्वाध्याय, बार बार सुनना, इट्स कॉल्ड एज अभ्यास एंड स्वाध्याय। ओके, और इमेजिनेशन हमेशा अपना पावरफुल होना चाहिए। जब भी आप ये सारी चीज़ें
करते हो तो अपना इमेजिनेशन टॉप लेवल पे होना चाहिए, या तो आप ऐसा कर सकते हो यूट्यूब पे आपको इसको एनिमेटेड वीडियो मिल जाएंगे, तो आप एक बार वो एनिमेटेड वीडियो देख लो, देन ये लेक्चर सुनो, तो उसकी वजह से आपको ये पूरा जो इजी लैंग्वेज के अंदर आप जो एग्जामिनेशन में लिखना चाहते हो वो आप आसानी से लिख पाओगे. ओके, तो दिस इज़ डॉक्टर अभिषेक आचार्य, MD Ayurveda. Please listen my lectures oftenly. Thank you so much, and like, share and subscribe my channel, that is Vedic Ayu Production. Thank you so much.